गांव के किनारे एक नीम का छोटा पौधा था। गर्मी की धूप में वो सूखने लगा। तभी एक तोता रोज पास के तालाब से पानी लाकर उसकी जड़ों में डालता। धीरे धीरे पौधा बड़ा होकर विशाल नीम का पेड़ बन गया। पेड़ की छांव में लोग आराम करने लगे और तोते ने वहीं अपना घर बना लिया। एक दिन अचानक आंधी आई। बिजली गिरने से पेड़ टूटकर गिर पड़ा और तोते का घर भी नष्ट हो गया। तोता दुखी होकर रोने लगा। लेकिन कुछ दिनों बाद वहीं टूटे पेड़ से नई कोपलें निकल आईं। पेड़ फिर से हरा भरा होने लगा। लोग खुश हुए, मगर तोता अब भी सोचता रहा, काश कोई मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया होता।